गुड मॉर्निंग क्लास. टुडे आई विल टीच यू एम्पियर्स लॉ एंड एम्पियर सर्किटल लॉ एंड एप्लीकेशन रिलेटेड विद दिस एम्पियर सर्किटल लॉ. फर्स्ट एम्पियर्स लॉ. व्हेन टू पैरेलल एंड इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर, व्हेन टू पैरेलल इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर having negligible cross sectional area separated by distance by a distance, it will experience force. Force. This force is attractive if the direction of current is same and it will be repulsive if the direction of current is opposite. Current is opposite. This is called Ampere's law. अगर सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा. अगर अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है तो एक दूसरे को रिपेल करेगा. रिपल्सिव फोर्स लगेगा दोनों के बीच. दिस इज द एम्पियर्स लॉ एंड वी कैन ऑल्सो डिटरमाइन द मैग्नीट्यूड ऑफ दिस द फोर्स. स्क्रीनशॉट इस कर लीजिए. टू डिटरमाइन द मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स, determine the magnitude of force, between two parallel infinite long conductor having negligible cross sectional area. Consider there be two parallel infinite long conductor I1 and I2. R is the having negligible cross sectional area. R be the separation between them in air or vacuum. Consider there be two infinite long conductor having negligible cross sectional area separated by distance r in air or vacuum. So from Biot-Savart law, magnetic field will develop on first one due to 2 is equal to mu 0 I2 by 2 pi r and the direction of magnetic field will be upward in whole conductor. Pure conductor ke upar magnetic field ka direction upward ho jayega. From Lorentz law,
when current carrying conductor is taken inside the magnetic field, it will experience force. The force on 1 due to 2 is equal to होगा B12 I1 into L, and force on 1 2 due to L is equal to होगा B12 कितना हो जाएगा mu 0 I1 into I2 by 2 pi R mu 0 by 2 pi 2 into 10 to the power minus 7 I1 into I2 by R. This is the force, and the direction of this force is along PQ. Along PQ. That means they will attract each other. We can, मान ली कि दो इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है, I1, I2 current is flowing through them, negligible cross section area, R is the separation between them in air or vacuum. So we would like to determine the magnetic field. Each current, infinite long current carrying conductor will produce magnetic field. Either this one produce on this one and or this one produce this one. तो हम चले इस पे, इस पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा इसके कारण, तो इसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होगा बी वन ऑन ड्यू टू टू इज इक्वल टू म्यू जीरो आई टू बाई टू पाई आर इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर के लिए होगा एंड द डायरेक्शन विल बी अपवर्ड. इफ यू वुड लाइक टू डिटरमाइन द मैग्नेटिक फील्ड ऑन द सेकंड वन ड्यू टू फर्स्ट, देन मैग्नेटिक फील्ड टू इंटू वन इज इक्वल टू म्यू जीरो आई वन बाई टू पाई आर एंड डाउनवर्ड होगा इस तरह से डाउनवर्ड, इसमें पूरे में डाउनवर्ड होगा. अब मैग्नेटिक फील्ड अपवर्ड है, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है तो फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगा. इसमें मैग्नेटिक फील्ड करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, मैग्नेट भी डाउनवर्ड है तो फोर्स इधर लगेगा, मतलब दे विल अट्रैक्ट इच अदर. नाउ दिस करंट कैरिंग कंडक्टर इज टेकन इनसाइड द मैग्नेटिक फील्ड, सो इट विल एक्सपीरियंस फोर्स. दिस फोर्स इज इक्वल टू बी आई एल, बट दिस इज इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर, सो वी कैन डिटरमाइन ओनली फोर्स पर यूनिट लेंथ. तो एल से सब डिवाइड कर दिया, बी टू का वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया तो इतना आया. वी कैन एम्पियर्स डिफाइन वन एम्पियर बाय दिस फॉर्मूला ऑल्सो. बाय दिस फॉर्मूला we can determine one ampere कैसे होगा. when constant and equal amount of current I1 I2 है, when constant होना चाहिए और equal होना चाहिए, when constant and equal amount of current, constant and equal amount of current flowing through two parallel infinite long conductor having negligible cross section area separated by distance one meter apart in air or vacuum experiences a force of 2 into 10 to the power minus 7 newton per meter, then current flowing through these conductor is said to be
1 ampere. जब कांस्टेंट एंड इक्वल अमाउंट ऑफ करंट फ्लो करे टू इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर से जिसका क्रॉस सेक्शन नेग्लिजिबल है और 1 meter एयर या वैक्यूम है तो 2×10⁻¹ न्यूटन पर मीटर करंट 2 meter एक्सपीरियंस फोर्स ऑफ 2×10⁻¹ न्यूटन पर मीटर तो जो करंट फ्लो कर रहा है इस कंडक्टर में वो 1 ampere के बराबर होगा. ओके इसे 1 ampere को डिफाइन कर सकते हैं. स्क्रीनशॉट लीजिए. अब इसमें बोला कि नेग्लिजिबल क्रॉस सेक्शन एरिया, अगर नेग्लिजिबल नहीं हो तब क्या करेंगे. एप्लीकेशन 1 इसका स्क्रीनशॉट लीजिए. एप्लीकेशन नंबर 1 टू डिटरमाइन द फोर्स इफ one of the conductor does not have negligible cross sectional area. ध्यान दीजिए इसको, एक इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है जिससे I1 करंट फ्लो करता है, दूसरा एक और इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है लेकिन इसका थिकनेस b है जिससे I2 करंट फ्लो हो रहा है, दोनों के बीच का सेपरेशन a है. फाइंड द फोर्स बिटवीन देम. तो हमको तो पढ़े सिर्फ नेग्लिजिबल के लिए, तो एक छोटा सा सेक्शन इमेजिनरी सेक्शन लेते हैं, सॉरी स्मॉल एलिमेंट्री सेक्शन लेते हैं जिसका थिकनेस dx है एट ए डिस्टेंस ऑफ x. वी कंसीडर स्मॉल सेक्शन dx एट ए डिस्टेंस ऑफ x फ्रॉम फर्स्ट कंडक्टर. तो दोनों के बीच जो फोर्स होगा df by L जो होगा म्यू जीरो I1 into I2, इसमें I1 है I2 डैश हो जाएगा क्योंकि इस सेक्शन में पूरे में I2 हो रहा है, इस छोटे सेक्शन में I2 डैश हो जाएगा by 2 pi x. अब I2 निकालते हैं बी, पूरे बी सेक्शन में सिंस बी के लिए कितना करंट फ्लो हो रहा है I2, तो dx के लिए कितना हो जाएगा, देयरफॉर dx के लिए होगा I2 by b into dx, दैट इज I2 dash इज इक्वल टू I2 by b into dx. तो df by l इज इक्वल टू म्यू जीरो I1 I2 dx by 2 pi b into x. इंटीग्रेट करेंगे जीरो से एफ तक, इसको इंटीग्रेट करेंगे ए से लेकर के यहां तक, इस एंड ए है, ये एंड ए प्लस बी है, इसलिए ए से लेके ए प्लस बी तक चलेगा. तो एफ बाई एल इज इक्वल टू हो जाएगा म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाय 2 पाई बी, इसका इंटीग्रेशन होगा ln x ए से लेके ए प्लस बी तक, दैट इज म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाय 2 पाई बी ln a प्लस बी मॉड माइनस ln a. तो कितना हो जाएगा म्यू जीरो I1 I2 बाय 2 पाई बी ln a प्लस बी बाई ए मॉड. दिस इज द फोर्स बिटवीन टू इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर इन विच वन ऑफ द हैज नेग्लिजिबल अदर डजंट हैव नेग्लिजिबल क्रॉस सेक्शन एरिया. तो इस तरह से फोर्स निकलेगा. इसे 1 ampere डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि नेग्लिजिबल नहीं रहा. एप्लीकेशन 2 में चलते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए. एप्लीकेशन 2 में अगर इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर ही है जिसे I करंट फ्लो कर रहा है और दूसरा इस तरह से रखा हुआ है जिसमें I2 करंट फ्लो कर रहा है, इसका लेंथ L है और इसका सेपरेशन यहां से A है, तो क्या होगा, एक छोटा सेक्शन यहां भी लेंगे dx एट ए डिस्टेंस ऑफ x. तो म्यू जीरो इसका मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा इसके कारण, B2 इज इक्वल टू हो जाएगा म्यू जीरो I1 बाय 2 पाई x. तो इस पर फोर्स कितना हो जाएगा, df इज इक्वल टू कितना हो जाएगा B2 या B1
V1, I2, इसमें करंट I2 फ्लो हो रहा है, थिकनेस dx. तो df इज इक्वल टू हो जाएगा B1, B1 का वैल्यू कितना, म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाय 2 पाई x इंटू dx, इंटीग्रेट करेंगे तो f इज इक्वल टू हो जाएगा म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाय 2 पाई ln x हो जाएगा. मॉड कितना लगे, a से लेके a प्लस एल तक, a से लेके a प्लस एल तक, यहाँ का एंड a है और यहाँ a प्लस एल है, तो a से लेके a प्लस एल तक. तो f इज इक्वल टू म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाय 2 पाई ln a प्लस एल बाय a, इस तरह से निकाल सकते हैं. इसका फोर्स अगर हम डायग्राम में एक्सप्लेन करें, मानते हैं इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है, इसका एल ए डिस्टेंस पर है, तो इस पर फोर्स यहाँ पर ज्यादा लगेगा, फोर्स थोड़ा कम लगेगा, फोर्स और कम लगेगा, फोर्स और कम लगेगा, फोर्स फोर्स और कम लगेगा, फोर्स कम लगेगा, इस तरह से फोर्स घटते जाएगा. न्यू टू बीट. अब दूसरे तरह का एप्लीकेशन 3 में चलते हैं, इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर ही लेते हैं, लेकिन इसका स्क्रीनशॉट लीजिए. लेकिन अगर ये पैरेलल था, परपेंडिकुलर था, तो अब पैरेलल लेते हैं. इफ द वायर इज पैरेलल, एप्लीकेशन 3, इफ द स्मॉलर वायर इज पैरेलल, तो मानते हैं इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है, इससे I1 करंट फ्लो हो रहा है और दूसरा लेंथ L है, इससे I2 करंट फ्लो हो रहा है, तो इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड किसी सेक्शन पर कितना होगा, छोटा सेक्शन मानते dx है, तो B2 इज इक्वल टू म्यू नॉट, डिस्टेंस A पर है, म्यू नॉट I2 बाय 2 पाई A होगा. इस पर फोर्स कितना लगेगा, df इज इक्वल टू हो जाएगा B2 I2 इंटू dx, dx सेक्शन है, B2 इज इक्वल टू हो जाएगा म्यू जीरो I1, ये I1 है, B1 है ये, तो म्यू जीरो I1 B1 है ये, I1 इंटू I2 पहले से था बाई 2 पाई ए इंटू dx. लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगा, लिमिट 0 से लेकर के पूरा L तक जाएगा. df का इंटीग्रेशन अगर हम करते हैं तो f इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, म्यू जीरो I1 इंटू I2 बाई 2 पाई ए इंटू x का इंटीग्रेशन L इंटू L हो जाएगा. तो ये हर जगह पर कांस्टेंट ही है, तो अगर इसी में अगर इस पर पैरेलल इस तरह से फोर्स लगा दे तो इस पर हर एक जगह इक्वल फोर्स लगेगा, इसमें x पर डिपेंड नहीं कर रहा, वेरिएबल नहीं है, तो इसे इक्वल फोर्स लगेगा इस पर, इस तरह से. इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, एप्लीकेशन नंबर 4. इफ ए क्लोज लूप इज टेकन इन फ्रंट ऑफ द इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर, एक क्लोज लूप ले लें, तो फोर्स लगा के दिखाइएगा. यहाँ पर बोलिएगा कि फोर्स ज्यादा लगा, और बड़ा दिखा दीजिए तो ज्यादा समझ में आ जाएगा, ये बड़ा लगा, उसके बाद ये थोड़ा छोटा, इसके बाद थोड़ा और छोटा, इसके बाद थोड़ा और छोटा, इसके बाद थोड़ा और छोटा, फिर इससे भी छोटा, यहाँ पर लगा, इधर भी ऐसा ही लगेगा. इस तरह से लगेगा, इस जगह पर जितना ये बड़ा फोर्स है उतना ही फोर्स लगेगा, इक्वल फोर्स लगेगा. इस तरह से फोर्स लगेगा, और इस जगह पर इतना बड़ा फोर्स है तो इतना ही बड़ा फोर्स हर जगह पर लगेगा. तो इससे क्या पता चला, ये एक दूसरे को तो नलीफाई कर दिया, ये एक दूसरे को नलीफाई कर दिया, ये अपोजिट है इसलिए सेम डायरेक्शन में इधर होना चाहिए, आई रिपेल कर रहा है, दूर जा रहा था, अपोजिट डायरेक्शन में, ये सेम डायरेक्शन, इधर डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगा.
तो ये एक दूसरे को नलीफाई कर दिया, इक्वल एंड अपोजिट, लेकिन ये नलीफाई नहीं किया, दैट मीन दे विल अट्रैक्ट ईच अदर, दे विल अट्रैक्ट ईच अदर, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेगा। और इसको आप निकाल करके, दो बार हम निकाल चुके हैं, सही फोर्स लगा के दिखा दीजिएगा। एप्लीकेशन नंबर 5, अगर दोनों फाइनाइट हो तब, छोटा सब सेक्शन हो, इफ बोथ आर फाइनाइट, एप्लीकेशन नंबर 5, इफ बोथ आर फाइनाइट, मान लो दो फाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर है जिसका लेंथ है डीएल वन और दूसरे का है डीएल टू, इससे करंट फ्लो रहा आई वन, इससे करंट फ्लो रहा आई टू, और दोनों के बीच का सेपरेशन आर है, तो क्या होगा, इसके कारण इस पर मैग्नेटिक फील्ड या इसके कारण इस पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, फोर्स मैग्नेटिक फील्ड बी टू ड्यू टू वन कितना जगह म्यू नॉट आई वन बाय टू पाई, फाइनाइट है टू फोर पाई आर स्क्वायर डी एल वन क्रॉस आर टू वन वन टू, ये आर की हो जाएगा, बाइट सेवर्ट लॉस है, डी बी टू भी बोल सकते हैं, डी बी टू हुआ ये मैगनेट फ्रॉम बाइट सेवर्ट लॉ, सेवर्ट लॉ ना, हेयर करंट कैरिंग कंडक्टर इज टेकन इनसाइड द taken inside the magnetic field, क्योंकि वो magnetic field के अंदर रखा हुआ है, so it will experience force, experience force, तो force F df on 2 due to 1 is equal to mu 0 I 1 4 pi r q dl 2 cross dl 1 cross r 1 2 इंटू डी एल टू बी आई और आई टू भी हो जाएगा बी आई डी एल क्रॉस यहां पर रखाएगा तो डी एफ टू वन इज इक्वल टू उल्टा लिखा गया है मैंने पहले ये लिखाना चाहिए था आई टू रखिए इसका करंट आई टू है उसमें डी एल टू क्रॉस बी आई डी एल तो डी एल क्रॉस बी होगा तो बी बराबर कितना हो जाएगा म्यू जीरो आई वन बाई फोर पाई आर क्यू फोर पाई आर क्यू डी एल वन क्रॉस आर वन टू तो जो स्केलर है बाहर निकाल लेते हैं म्यू जीरो आई वन इंटू आई टू म्यू जीरो आई वन इंटू आई टू बाई फोर पाई आर क्यू डी एल वन क्रॉस ये DL2 है DL2 क्रॉस DL1 इंटू आर टू वन तो A क्रॉस B क्रॉस C बराबर क्या फॉर्मूला होता है A क्रॉस B क्रॉस C इज इक्वल टू होता है दूर वाले के साथ डॉट पर A डॉट C इंटू B माइनस A डॉट B इंटू C ये फॉर्मूला है तो उसके आधार पर अगर हम DL2 क्रॉस DL1 क्रॉस आर टू वन अगर निकालना चाहें तो क्या होगा इसको दूर वाले के साथ डीएल टू डॉट आर टू वन माइनस इंटू डीएल वन माइनस नजदीक वाले के साथ डीएल वन डॉट डीएल टू इंटू आर टू वन तो ये एक दूसरे का परपेंडिकुलर है ये डीएल वन ऐसा है ये परपेंडिकुलर है तो जीरो हो गया और माइनस ये दोनों डीएल वन डीएल टू पैरेलल है तो डीएल वन डीएल टू हो जाएगा इंटू आर टू वन तो ये होगा माइनस म्यू जीरो आई वन आई टू DL1 DL2 R21 डिवाइडेड बाई 4 पाई आर क्यू सिमिलरली DF12 कितना हो जाएगा माइनस म्यू जीरो आई वन इंटू आई टू डी एल वन इंटू डी एल टू टू वन है तो टू वन आया तो यहाँ आर वन टू आ जाएगा बाई 4 पाई आर क्यू अगर इसको उलट दिया जाए तो आ जाएगा माइनस म्यू जीरो आई वन इंटू आई टू माइनस खत्म हो जाएगा उलटेंगे तो डी एल वन इंटू डी एल टू इंटू आर टू वन बाई फोर पाई आर क्यू ये पहला फॉर्मूला होगा आइए दूसरा होगा तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से चलेंगे तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए तो फर्स्ट एंड सेकंड से चलते हैं
from first and second, df12 is equal to minus df21. इसका मतलब क्या हुआ? इट ओबेज न्यूटन्स थर्ड लॉ. इट इज न्यूटोनियन फोर्स. सो इट कैन बी इक्वेटेड. बाई MA और MG. इट इज रियल फोर्स. सो इट कैन प्रोवाइड रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स. ये सब होगा. इसको याद की इसको स्क्रीनशॉट लीजिए. इस तरह से होगा फर्स्ट एंड सेकंड दोनों का. अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए. इसके बाद अब एप्लीकेशन नंबर 6 में अगर हम चलें, या 7 जो भी नंबरिंग है, तो एप्लीकेशन नंबर 6 में कि दो चार्ज है, Q1 है, V1 वेलोसिटी जा रहा है, Q2 है, ये भी V वेलोसिटी से जा रहा है. दोनों Q1 और Q2 दोनों के बीच का सेपरेशन R है. तो पहले दोनों चार्ज पार्टिकल है, इसलिए कूलम फोर्स लगेगा. तो F इक्वल टू क्या होगा? 1/4 pi एप्सिलॉन नॉट Q1 इंटू Q2 बाई आर स्क्वायर. ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगा. अब मैग्नेटिक फोर्स भी लगेगा. मैग्नेटिक फोर्स कितना लगेगा? म्यू जीरो I1 I2 DL1 DL2 बाई 4 pi आर स्क्वायर. अब Q1 Q2 क्या लिख सकते हैं? म्यू जीरो बाई 4 pi आर स्क्वायर Q1 बाई dt Q2 बाई dt DL1 DL2. तो कितना हो जाएगा? Q1 बाई dt कितना हो जाएगा? म्यू जीरो Q1 Q2 DL बाई dt बराबर V1 भी है, D2 बाई भी है बाय 4 pi आर स्क्वायर. ये दोनों फोर्स, ये मैग्नेटिक फोर्स लगेगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा. जनरली इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ग्रेटर होता है. फिर भी अगर इक्वल होता है तो क्या होगा? Fe बराबर Fm अगर हम करते हैं तो 1/4 pi एप्सिलॉन नॉट Q1 इंटू Q2 बाई आर स्क्वायर. दिस इज इक्वल टू म्यू जीरो Q1 इंटू Q2 इंटू वी स्क्वायर बाई 4 pi आर स्क्वायर. तो म्यू जीरो Q1 Q2 कट गया, 4 pi से 4 pi कट गया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट गया. तो 1 एप्सिलॉन नॉट म्यू जीरो वी स्क्वायर. देयरफॉर वी स्क्वायर इज इक्वल टू 1 म्यू जीरो एप्सिलॉन नॉट और वी इज इक्वल टू 1/√ म्यू जीरो एप्सिलॉन नॉट. ये वेलोसिटी का बताता है. आप कितना वेलोसिटी होगा ये निकालते हैं. म्यू जीरो का वैल्यू कितना होगा? म्यू जीरो बाई 4 pi इज इक्वल टू 10^-7. यानी म्यू जीरो इज इक्वल टू हो जाएगा 10^-7 इंटू 4 pi. और 1/4 pi एप्सिलॉन नॉट का होता है 9 × 10^9. तो 1 एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू होगा 9 × 10^9 इंटू 4 pi. ये दो तो वैल्यू निकाले तो इसको इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं. यानी v इज इक्वल टू हो जाएगा 1/√1/μ0. μ0 नीचे है तो इसको लिख सकते हैं 1/4 pi इंटू 10^-7. और 1/εनॉट का वैल्यू कितना हो जाएगा? 4 pi इंटू 9 × 10^9. तो 4 pi से 4 pi कैंसिल हो गया, ऊपर ले जाते हैं 9 × 10^16. इसका कितना होगा? 3 × 10^8 मीटर पर सेकेंड. मतलब अगर वो लाइट के स्पीड से चलता कोई दो चार्ज पार्टिकल तो उसका जो फोर्स होगा, कूलम फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स दोनों इक्वल होगा. वो तभी पॉसिबल है जब दोनों लाइट के स्पीड से चलेगा. अगर लाइट के स्पीड से नहीं चलता तो ये पॉसिबल नहीं है. तो इस तरह से एम्पियर्स लॉ पर एप्लीकेशन नजर आया आपको. सभी टाइप का क्वेश्चन एम्पियर्स लॉ में हम दे चुके हैं आपको. अगर नेक्स्ट लेक्चर में अगर हम बताएंगे एम्पियर सर्कुलर लॉ, उसके बाद हम एंगुलर मोमेंटम बताएंगे, टॉर्क बताएंगे, साइक्लोट्रॉन बताएंगे, या जो भी साइक्लोट्रॉन तो कोर्स से हटा दिया लेकिन फिर भी हम बता देंगे कि किसी को जरूरत पड़े तो पढ़ ले वो, और MCG मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर बताएंगे. ओके, सो आई विल गिव यू नेक्स्ट लेक्चर टुमारो. आई विल गिव यू
तब तक आप इसको ध्यान से पढ़िए और ध्यान से पढ़िए और उसको ध्यान से नोट बनाइए, आपको हमको लगता है फायदेमंद होगा। ओके, थैंक यू, बाय। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।